নমস্কাৰ গাঁও চহৰ জিলাৰ খবৰ ষ্টুডিঅ'ত মৰস্মিতা। ৰাজস্থানৰ নতুন মুখ্যমন্ত্ৰী ভজন লাল শৰ্মা দুপৰীয়া 12 বজাতেই ৰাজস্থানৰ মুখ্যমন্ত্ৰী হিচাপে শপত গ্ৰহণ কৰিলে। ভজন লাল শৰ্মাই জয়পুৰৰ এলবাৰ্ট হলত আড়ম্বৰপূৰ্ণ শপত গ্ৰহণ অনুষ্ঠানৰ আয়োজন কৰা হয় আৰু এই মুহূৰ্তত আমি পুনপটীয়া সম্প্ৰচাৰৰ বাবে লৈ গৈছো জয়পুৰৰ। মুখ্যমন্ত্রী হিসাবে আজি শপথ গ্রহণ করব রাজস্থানের ভজন লাল শর্মায়। আর বর্তমান মঞ্চর উপবিষ্ট প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী রাজস্থানের নতুন মুখ্যমন্ত্রী হিসাবে আজি শপথ গ্রহণ করব ভজন লাল শর্মায়। জয়পুরের এলবার্ট হলের এই অনুষ্ঠানের পুনপটীয় সম্প্রচার আমি আগবাইছো। ভজন লাল শর্মার উপ মুখ্যমন্ত্রী হিসাবে শপথ গ্রহণ করব দিয়া কুমারী আর প্রিন্স চন্দ বৈরবাই। রাজ্যপাল কলরাজ মিশ্রয় পাঠ করবালে শপথ বাক্য। শপথ গ্রহণ অনুষ্ঠানত উপস্থিত আছে প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী, কেন্দ্রীয় গৃহমন্ত্রী অমিত শাহ, বিজেপির রাষ্ট্রীয় সভাপতি জে পি নাড্ডা, কেন্দ্রীয় মন্ত্রী অর্জুন মেঘওয়ালকে ধরে কেবাগাকিও কেন্দ্রীয় মন্ত্রী, কেবাখনো বিজেপি রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রীও শপথ গ্রহণ অনুষ্ঠানত উপস্থিত থাকার কথা। শপথ গ্রহণের দিনা পুয়ার ভাগত ভজন লাল শর্মায় জয়পুরের মতি ডুংগ্রী গণেশ মন্দিরকে ধরে কেবাটাও মন্দিরত পূজা অর্চনায় অংশগ্রহণ। লক্ষণীয়ভাৱে ৰাজস্থানৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ভজন লাল শৰ্মা প্ৰথমবাৰৰ বাবে এইবাৰ বিধায়ক হিচাপে নিৰ্বাচিত হৈছে আৰু ইফালে বিদৰ্ভ উপ মুখ্যমন্ত্ৰী দিয়া কুমাৰী নগৰৰ বিধায়িকা হৈছে। শপত গ্ৰহণ অনুষ্ঠানৰ পথত কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰৰ বিভিন্ন উন্নয়নমূলক আঁচনিৰ পোষ্টাৰ বেনাৰ অঁৰা হৈছে। আনহাতে বিজেপিৰ নেতাৰ কাট আউট অঁৰা হৈছে। কেইবাগৰাকীও কেন্দ্ৰীয় নেতাৰ লগতে আমন্ত্ৰণ জনোৱা হৈছে বিজেপি শাসিত ৰাজ্যৰ মুখ্যমন্ত্ৰীসকলকো। আৰু এইবাৰ ৰাজস্থানৰ নিৰ্বাচন হোৱা 119খন আসনৰ 115খন আসনেই দখল কৰিছে বিজেপিয়ে আৰু এয়া আমি জয়পুৰৰ পৰা পুনপটীয়া সম্প্ৰচাৰ অব্যাহত রাখিছো। প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী লগতে দিয়া কুমারী উপ মুখ্যমন্ত্রী হিসাবে শপথ গ্রহণ করব আর আজি মুখ্যমন্ত্রী হিসাবে শপথ গ্রহণ করব ভজন লাল শর্মায়। আর মঞ্চর এ পুনপটীয় সম্প্রচার যত আড়ম্বরপূর্ণ শপথ গ্রহণ অনুষ্ঠানের ইয়া আয়োজন করা হয়েছে রাজস্থান। এয়া যথেষ্ট সংখ্যক লোকের উপস্থিতি আজি ভজন লাল শর্মায় শপথ গ্রহণ করব। উপ মুখ্যমন্ত্রী হিসাবে শপথ লব দিয়া কুমারী আর প্রিন্সচন্দ বৈরবাই। যেহেতু যথেষ্ট জল্পনা কল্পনা আছিল রাজস্থানের মুখ্যমন্ত্রী কোন হব তাক আর সকল উৎকণ্ঠার অবসান ঘটা। এবার তিনটাকৈ টার্গেট লো এবার বিজেপিয়ে 2024ৰ রণনীতি প্রস্তুত করেছে, টার্গেট করেছে 2024, আর সেইবাবে তিনটাকৈ নতুন মুখ এবার মুখ্যমন্ত্রী হিসাবে নির্বাচন করা হল, যে পর্যবেক্ষক নিয়োগ করা হয়েছে। আর এয়া পুনপটীয়া সম্প্রচার লৈ গৈছো শপথ গ্রহণ অনুষ্ঠানের পুনপটীয়া সম্প্রচার। राजस्थान में नई सरकार का शपथ ग्रहण समारोह अब से कुछ ही देर में संपन्न होगा। आप तस्वीरों में देख रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, राजस्थान के राज्यपाल कलराज मिश्र इस वक्त मंच पर मौजूद हैं। अब मैं विनम्र निवेदन कर रहा हूं मुख्य सचिव महोदया श्रीमती उषा शर्मा जी से कि वो शपथ ग्रहण कार्यक्रम को आगे बढ़ाएं, संचालन करें। मैं माननीय राज्यपाल महोदय से आग्रह करती हूं कि कृपया शपथ ग्रहण समारोह शुरू करने की अनुमति प्रदान करें। महोदय, मनोनीत मुख्यमंत्री श्री भजन लाल शर्मा अपने पद तथा गोपनीयता की शपथ ग्रहण करने के लिए यहां उपस्थित हैं। महोदय, कृपया अब आप मनोनीत मुख्यमंत्री जी को पद एवं गोपनीयता की शपथ ग्रहण करावें। मनोनीत माननीय मुख्यमंत्री श्री भजन लाल शर्मा जी से अनुरोध है कि शपथ ग्रहण करने हेतु पधारें। मैं भजन लाल शर्मा ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण रखूंगा। मैं राजस्थान राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक शुद्ध अंतकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अनुसार न्याय करूंगा। मैं भजन लाल शर्मा ईश्वर की शपथ लेता हूं कि जो विषय राजस्थान राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में
मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ज्ञात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को, तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में मैं अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा। महोदय, मनोनीत उप मुख्यमंत्री सुश्री दिया कुमारी अपने पद तथा गोपनीयता की शपथ ग्रहण करने के लिए यहाँ उपस्थित हैं। महोदय, कृपया अब आप मनोनीत उप मुख्यमंत्री को पद एवं गोपनीयता की शपथ ग्रहण करावें। मैं दिया कुमारी ईश्वर की शपथ लेती हूँ कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी। मैं भारत की प्रभुत्ता और अखंडता अक्षुण रखूंगी। मैं राजस्थान राज्य के उप मुख्यमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक और शुद्ध अंतकरण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अनुसार न्याय करूंगी। मैं दिया कुमारी ईश्वर की शपथ लेती हूं कि जो विषय राजस्थान राज्य के उप मुख्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ज्ञात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को, तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के समक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगी। महोदय, मनोनीत उप मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रेमचंद बैरवा अपने पद तथा गोपनीयता की शपथ ग्रहण करने के लिए यहाँ उपस्थित हैं। महोदय, कृपया अब आप मनोनीत उप मुख्यमंत्री को पद एवं गोपनीयता की शपथ ग्रहण करावें। मैं डॉक्टर प्रेमचंद बैरवा ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित
भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण रखूंगा। मैं राजस्थान राज्य के उप मुख्यमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक और शुद्ध अंतःकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अनुसार न्याय करूंगा। मैं डॉक्टर प्रेमचंद बैरवा ईश्वर की शपथ लेता हूं कि जो विषय राजस्थान राज्य के उप मुख्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ज्ञात होगा उसे किसी प्रकार या व्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप में संसूचित या प्रकट नहीं करूँगा। मैं माननीय राज्यपाल महोदय से आग्रह करती हूं कि कृपया शपथ ग्रहण समारोह के समापन की अनुमति प्रदान करें। कृपया आप सभी से यह निवेदन है कि राष्ट्रगान के लिए अपने अपने स्थानों पर खड़े हो जाएं। राष्ट्रगान। आज का कार्यक्रम अब यहीं समाप्त होता है। आप सभी का हार्दिक आभार, अभिनंदन, धन्यवाद।